दोस्तों हम लोग पहुंच चुके हैं बकरा मंडी डेरा गाजी खान के अंदर। आज आपको किस तरह का जानवर दिखाना है। आज अल्हम्दुलिल्लाह से मंडी भरी पड़ी है कि आपको कौन कौन सी लाटें दिखानी है मैं आपको दिखा दूं, फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये आप लोग चेक कर लें कितने बड़ी तादाद के अंदर बकरे आए हुए हैं, ज़बरदस्त और हज़ारों की तादाद में आज आपको जानवर दिखाने हैं, मुंदरे भी दिखाने और बकरे भी दिखाने। ये देखें सबसे बड़े बकरा मंडी के अंदर डेरा गाजी खान में बड़े बकरे आए हुए हैं माशाल्लाह से, खूबसूरत और ऊँट क्लास जोड़ी है। इसके बाद जो लाटें आपको दिखानी वो आपको दिखा देता हूँ, फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। इन सब का रेट लेंगे इंशाल्लाह से। आपने हमारी वीडियो मुकम्मल देखनी है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और कमेंट करना, और आपके एक शेयर से अल्हम्दुलिल्लाह से आप दोस्तों का शौक़ भी बढ़ेगा और अल्हम्दुलिल्लाह से हमारा भी फ़ायदा होगा। ठीक है मेरे प्यारे भाई, हम भी मेहनत करते हैं आप दोस्तों के लिए मेरे प्यारे भाई। और ये वाली लाट भी आपको दिखानी है मेरे प्यारे भाई, ये आप लोग चेक कर लेंगे। 2 नंबर पे ये लाट आ रही माशाल्लाह से, और ये वाली आ रही माशाल्लाह से नंबर 3 पे, और ये देखें ये आ रही है नंबर 4 वाली लाट। ठीक है मेरे प्यारे भाई, और ये देखें ये आ रही है 5 नंबर पे। ठीक है दोस्तों, और छोटे बड़े साइज़ के हर साइज़ का जानवर आपको दिखाया जाएगा। ये देखें ये छोटे जानवर आए हुए हैं इस मंडी के अंदर, ये भी आप लोग चेक कर लें मेरे प्यारे भाई। ये देखें खूबसूरत और ऊँट क्लास चीज़ें, छोटे भी दिखाने बड़े भी दिखाने, हर साइज़ के जानवर दिखाने। पहले मैं आपको दिखा दूँ मैंने आपको कौन कौन सी लाटें दिखानी है मेरे प्यारे भाई। थोड़ा सा घास हटाना भाई, ये देखें मेरे भाई, और ये चीज़ें भी आपको दिखाऊंगा। ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह से दोस्तों, और कौन कौन से तादाद के अंदर जानवर दिखाने, और भी बहुत ज़्यादा आए हुए हैं, लेकिन फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर इनका रेट वगैरह भी लेते हैं मेरे प्यारे भाई। ये लाट भी आपको दिखाऊंगा, जमशेद के बकरे खड़े माशाल्लाह से, बड़े और हैवी साइज़ के बकरे, सारी मालूमात दूंगा इंशाल्लाह से। आपने सिर्फ वीडियो मुकम्मल देखते रहनी है मेरे प्यारे भाई। अभी यहाँ वीडियो स्टार्ट करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, ये आप लोग देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो सब दोस्त? ठीक ठाक, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त ठीक ठाक होंगे अल्लाह पाक के रहम करम और फजल के साथ। प्यारे दोस्तों आज अल्हम्दुलिल्लाह से रमज़ानुल मुबारक का 21वां रोज़ा है। आज मैं अल्हम्दुलिल्लाह से बुध वाले दिन बकरा मंडी डेरा गाजी खान के अंदर पहुँचूँ मेरे प्यारे दोस्तों। आज आप दोस्तों के लिए एक स्पेशल और अच्छी वीडियो होने वाली है। आज मैंने आपको ज़्यादातर खस्सी बकरे दिखाने हैं, बहुत ज़्यादा मंडी के अंदर खस्सी बकरे आए हुए हैं, और रेट लेते हैं व्यापारी क्या मांग रहे हैं और कितने में देंगे। अगर आप लोग आना चाहते हैं नंबर मेरे मौजूद हैं, आप इन नंबरों पर रब्ता करके आ सकते हैं। मंडी में ब्रोकर 1000 तरह के होते हैं, आपने ब्रोकरों से बचना है। कैश वगैरह आपको अपने साथ लाने की ज़रूरत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह से आप लोग अगर हमारे तसव्वुर से कोई चीज़ भी लेंगे आपको मंडी से 5 से 10 हज़ार रुपये सस्ती मिलेगी। अभी चलते हैं बाइक कैमरे से आपको जानवर दिखाते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। अभी आपको ना बाइक कैमरे से जानवर दिखा रहा हूँ माशाल्लाह से। पहले आपको आज खस्सी बकरे दिखाता हूँ, कुर्बानी वाला सारा माल दिखाया जाएगा पहले आपको, फिर आपको कुर्बानी 2024 के बकरे भी दिखाए जाएंगे, मुंदरे वगैरह भी दिखाए जाएंगे। इन सब का रेट वगैरह पूछते हैं ये भाई क्या मांग रहा है और कितने में देगा और दांतों में कितने हैं। माशाल्लाह से 4 बकरे खड़े मेरे प्यारे भाई। आज रमज़ानुल मुबारक का 21वां रोज़ा है अल्हम्दुलिल्लाह से दोस्तों, पता ही नहीं चला 20 रोज़े भी कंप्लीट हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। आज 21वां रोज़ा भी कंप्लीट हो जाएगा, तो आज हम लोग अपने दोस्तों के लिए न्यू अपडेट लेकर आए हैं। तो मेरे प्यारे भाई वीडियो हमारी मुकम्मल देखनी है, एंड तक वीडियो देखेंगे, सारी मंडी की आपको मालूमात लेके दूंगा और इनका रेट भी पूछते हैं। क्या मोल मंग रहे हो? फाइनल कितना है बाढ़ में देने वाली बात? फाइनल हाँ 62 हज़ार के हिसाब से मेरे प्यारे के भाई कह रहा है ये। अच्छा दोंदे हैं या चौके हैं? ये चारों 2 दांत हैं। अच्छा ये फाइनल बन जाएंगे 60 में? हाँ कितने में? 62 हज़ार रुपये कह रहा है मेरे प्यारे भाई। ये 60 हज़ार तक बकरे ठीक है माशाल्लाह से। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। अभी मंडी के अंदर इंटर ही हम लोग हुए, तो मैंने कहा पहले आज अपने दोस्तों के लिए वीडियो बनाना शुरू कर देते हैं, फिर बाद में ये होता है कि माल कम हो जाता है, इस वजह से। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं मेरे प्यारे पे। ये पीछे से भी दोस्तों आपको दिखा दूँ, 4 बकरे माशाल्लाह से ज़बरदस्त हैं। तो आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। और प्यारे दोस्तों 2, 4, 6 जानवर आपको ये भी दिखा रहा हूँ माशाल्लाह से। इनका भी रेट वगैरह पूछते हैं ये भाई क्या मांग रहे हो और कितने में देगा। अल्हम्दुलिल्लाह से 2 दिन खीरे हैं भाई, सारे के सारे 2 दांत है, और खस्सी है या आंडल है? खस्सी बकरे हैं, सारे के सारे खस्सी बकरे हैं मेरे प्यारे भी। आगे इनके चेहरे वगैरह भी आपको दिखा दूँ। एक बीतल में बकरा खड़ा हुआ है, बाकी जो है ना राजनपुरी में खड़े हैं। बिल्कुल खूबसूरत और ऊँट क्लास चीज़ें। इनका रेट वगैरह पूछते हैं। छोटे जानवर भी आपको दिखाऊंगा, बड़े जानवर भी आपको दिखाऊंगा इंशाल्लाह से। आपने मेरी वीडियो मुकम्मल देखनी है मेरे प्यारे भाई, आप लोग चेक कर लें। माशाल्लाह से इनका रेट वगैरह पूछ लेता हूँ भाइयों से क्या मांग रहे हो, कितने में देंगे। ये बकरे आप दोस्तों के सामने सारे के सारे आज आपको खस्सी बकरे भी दिखाने, अल्हम्दुलिल्लाह से छोटे भी दिखाने। पहले मैं आपको खस्सी दिखाऊंगा, क्योंकि मोहम्मदपुर बकरा मंडी के अंदर काफ़ी मेरे दोस्त मेरे ऊपर नाराज़ हो गए हैं, कहते हैं कि शाहज़ेब भाई आपने कुर्बानी वाला माल कम दिखाया, छोटा जानवर ज़्यादा दिखाए हैं। तो मैंने कहा आज अपने दोस्तों के फरमाइश पे मैं आपको बड़े बकरे भी दिखाता हूँ और छोटे कुर्बानी वाले बकरे भी दिखाता हूँ। फैसल बेटे इनका कितना मांग रहे हो आप? फाइनल कितने में छोड़ोगे? नहीं देने वाली बात। अच्छा कितने में दोगे फाइनली? फाइनल
वो भाई सफ़ेद बकरे हैं माशाल्लाह से, उसको मैंने 60-60 हज़ार रुपये बोला। ये तो आपके भी सफ़ेद है, लेकिन माशाल्लाह से फाइनल कितने में देंगे? फाइनल है 55 तक बन जाएंगे। ठीक है ना यार? नहीं, रमज़ान है आज तो मंडी तो बिल्कुल ही डाउन है। डाउन है, क्या करें, इतना अभी नुकसान कर रहे हैं। 55 ठीक है ना? 55 ठीक है, चलो दो कम 60 हज़ार रुपये कह रहे हैं मेरे प्यारे भाई। मैंने इसको ना 55 हज़ार रुपये की ऑफ़र लगाई है, लेकिन ये इतने ही रेट के, इससे ऊपर के नहीं हैं। तो आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं इंशाल्लाह से। आपने हमारी वीडियो मुकम्मल देखनी है। अभी माल इंटर होना शुरू हो चुका है सारा मंडी के अंदर, आप लोग देख रहे हैं। कोई अपनी गाड़ियों पे माल लाना शुरू कर रहे हैं, कोई यानी कि वैगनार वगैरह छोटे छोटे यानी कि हाईएस वगैरह पिकअप, और ये सारा माल मंडियों के अंदर आना शुरू हो चुका है। तो हम लोग चलते हैं आगे, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। ये 55 हज़ार के हिसाब से ये वाली लाट बनेगी मेरे प्यारे भाई आपको। और माशाल्लाह से दोस्तों 4 बकरे ये भी खड़े हैं, बिल्कुल ये खूबसूरत और रोड का लास्ट चीज़ है। ये 4 बड़े बकरे हैं और ये 3 इस भाई के थोड़े छोटे हैं उन बड़ों बकरों से, यानी कि इनका भी रेट अलग लेंगे और इन वाले बकरों का रेट अलग लेंगे। जमशेद भाई ये दोंदे चौगे हैं? दोंदे, चारों दोंदे, और सिंगू वाले माशाल्लाह से हमारे फेवरेट हैं भी अल्हम्दुलिल्लाह से। अच्छा, इन 4 का कितना मांग रहे हैं? डबल रेट नहीं मांग रहे हैं, रमज़ान है तो वैसा भी मंडी थोड़ी नॉर्मल है, तो सही सी एक एक बात करनी है अल्हम्दुलिल्लाह से, ताकि इधर लाहौर से दोस्त हैं, फैसलाबाद से, गुजरांवाला से ना, रेट अगर आप लोग सही दोगे, ये नहीं है कि मैं बोलूँ आप वीडियो में झूठ बोल दो कम रेट, नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह से रोज़ी रखो अपनी, लेकिन जायज़ रोज़ी रख के बताओ कितना मांग रहे हैं। देने वाली बात नहीं, ये रेट ज़्यादा बता रहे हो। वो पीछे 60 हज़ार 55 हज़ार की लाट मिल रही है, यकीन करें अच्छे बकरे थे वो, 60 वाले नहीं है ना। ये वाले बताओ कितने में देंगे? ये वाले नहीं, इतना ना करो, ये बन जाएंगे 70 तक। ये दोस्तों बकरे आप लोग चेक कर लें, ये बड़े बकरे हैं माशाल्लाह से। वो कह रहे हैं वो वाले बकरे आप 60 में ले लो, वो तकरीबन आपको मैं बता दूं वो जो है ना तकरीबन कम से कम भी ना 50 हज़ार की रेंज वाले बकरे हैं। तो वैसे इनका फाइनल मैंने इनको 70 लगाया। जमशेद भाई 70 तक ठीक है? नहीं यार। तो दोस्तों आप दोस्तों ने बताना इसका रेट आपको कैसा लगा। मैंने तो इसको 70 हज़ार की ऑफ़र लगाई है। दोंदे बकरे ये ऐसे नज़र आ रहे हैं, लेकिन माशाल्लाह से भारे बकरे हैं, बिल्कुल ही खूबसूरत हैं। अच्छा, ये वाले तीनों 1.5 लाख तक बन जाएंगे? नहीं, वो 55। अच्छा, 55 के, ये 55 हज़ार के हिसाब से तीनों बनेंगे मेरे प्यारे भाई, बिल्कुल ही खूबसूरत। और ये भी दोंदे हैं, दोंदे बकरे हैं माशाल्लाह से। आगे चलते हैं, हम आपको और भी लाटें वगैरह दिखाते हैं। खस्सी बकरे काफ़ी ज़्यादा मंडी के अंदर आ जाए हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। मोहम्मदपुर बकरा मंडी की बनिस्बत आज बहुत ज़्यादा माल आया हुआ है, यानी कि खस्सी बकरों की तादाद में। आगे चलकर आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं मेरे प्यारे भाई। और ये माशाल्लाह से दोस्तों 2, 4, 6, 8, 11 बकरों की लाट है, बिल्कुल ही खूबसूरत रोड क्लास चीज़ है। इमरान भाई ये दोंदे हैं या खीरे हैं? 6-7 दोंदे हैं, 4-5 खीरे हैं। 4-5 अभी खीरे हैं, यानी कि दोंदे हो जाएंगे वो भी। तो कितना रेट मांग रहे हैं भाई आप इनका? 60 हज़ार मांग रहे हैं। फाइनल कितने में देंगे? 55 हज़ार के मिलेंगे। नहीं, ज़्यादा है, छोटे बकरे हैं ये माशाल्लाह से दोस्तों। 55 हज़ार रुपये ये भाई कह रहा है। ये अगर हम आपको अपना आइडिया देना, तकरीबन 45 से लेके 47, 46, 47 की रेंज में बकरे बने। ये 45 की रेंज में बन जाएंगे? ठीक है ना इमरान भाई? फाइनल है? ये रेट ज़्यादा बता रहे हो भाई आप। ये मेरे प्यारे भाई बकरे कुछ इसके अंदर भारे भी खड़े हुए हैं, कुछ नॉर्मल वाले खड़े हैं। एक हाथ के देख रहे हो, बाकी जो बकरे खड़े हैं वो भी तो देखो ना, ये जो कमज़ोर हैं। लेकिन ये इस लाट में आपको फ़ायदा ये हो सकता है मेरे प्यारे भाई, सेल परचेज़ के हवाले से ना, आप लोग अभी 2 महीने खिदमत करके ना यही बकरा आप अपने इलाके में 80, 85 यानी कि 70 इस रेंज में बेच सकते हैं। लेकिन जो रेट मैंने आपको बताया ये हैं इतने के, इससे ऊपर के तकरीबन 1000-2 बढ़ सकता है, लेकिन ये जो 55 कह रहे हैं ना, इनका रेट ज़्यादा है। ठीक है मेरे प्यारे भाई? तो आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं मेरे प्यारे भाई। अच्छा, ये बड़े बकरे इसके अंदर मेरे ख्याल से इन्होंने कुछ और ले लिए हैं जी, 4 बकरों के अलावा। ये नए वाले लिए हैं बड़े बकरे? 4 वो वाले थे और ये बड़े बकरे माशाल्लाह से इन्होंने 2, 4 कितने नए लिए हैं अभी? 8 बकरे नए लिए हैं। ये टोटल 8 हैं, टोटल 8 है। 4 बकरे अभी ये वाले अभी लिए हैं ना। ये जिसका भाई ने बताया था 80-80 हज़ार, हमने इसको 70 लगाया था मेरे प्यारे भाई। भारे बकरे हैं, बिल्कुल ही ज़बरदस्त और क्लास चीज़ें। आगे चलकर हम आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं, वीडियो हमारी मुकम्मल देखते रहें। ये चीज़ मेरे प्यारे भाई अगर आप लोग लेंगे ना, इसमें यह है कि इसका कस्टमर भी बहुत ज़्यादा होता है, जिसने अपनी कुर्बानी करनी होती है। जो अल्लाह के राह पे देते हैं वो नहीं देखते लाख को, 1.5 लाख देखना होता है 1000-1500 यार, ताकि मुझे रोज़ी भी बन जाए। ठीक है मेरे प्यारे भाई? आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। ये आप लोग चेक कर लें, काफ़ी ज़्यादा तादाद के अंदर जानवर हैं। अभी तो मंडी सुबह सुबह शुरू हुई है। ये भी खसी बकरे खड़े हुए माशाल्लाह से, भी मंडी शुरू हुई है यूँ समझ लें।
आगे चलकर आपको और भी जानवर दिखाते हैं और इनका रेट वगैरह भी पूछते हैं भाई से कि क्या मांग रहे हैं और कितने में देंगे, ये आप लोग चेक कर लें। मैं मेहनत आप दोस्तों के लिए इसलिए करता हूँ ताकि मैं कहता हूँ आपको अच्छी चीज़ मिले और सस्ती चीज़ मिले। और दोस्तों माशाल्लाह से ये बकरे भी खड़े हैं, खस्सी बकरे हैं 3, इनका भी रेट वगैरह पूछते हैं भाई से क्या मांग रहे हैं और कितने में देगा, ये आप लोग चेक कर लें। काशिफ दोंदे हैं खीरे हैं भाई? एक चौगा है, 2 दोंदे हैं। कितना रेट मांग रहे हो भाई? फाइनल कितने में दोगे? आज जो मंडी का शुरू में रेट चला है ना 60 से 55 हज़ार रुपये में चला है, आप फाइनल बताओ कितने में दोगे? 60 में दे दोगे आप भी? यार माशाल्लाह 60 हज़ार रुपये में भाई ने बताया, क्या ही बात है। अल्हम्दुलिल्लाह से इनकी क्वालिटी देखें और ख़ूबसूरती देखें। आगे चलते हैं, हमारी रेफरेंस से आपको यही चीज़ होती है, आपसे ये लोग मांगेंगे 80, 85, 90 हज़ार रुपये, हम आपके साथ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से ये चीज़ आपको 60 हज़ार से भी कम मिलेगी। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर दिखाते हैं। और लाट माशाल्लाह से दोस्तों ये भी खड़ी है, 2, 4, 6, 8, 10, 11 बकरों की लाट है, बिल्कुल ही खूबसूरत और उठ क्लास चीज़ें। इसके अंदर जो भारे वाले ज़्यादा तादाद वाले ना वो ये वाले जानवर है। ये नंबर 1 पे आ रहा है माशाल्लाह से, ये देखें अभी भाई चेक कर रहा है, सौदा वगैरह हो रहा है इनका भी, ये देख लें। ये नंबर 1 पे आ रहा है, ये मक्खी चीना खड़ा है नंबर 2 वाला, और ये राजनपुरी खड़ा है माशाल्लाह से 3, और वो 4 बकरे ये भी भारे बकरे खड़े हैं, और ये 5वां बकरा ये भी खड़ा है। इनका रेट अलग लेंगे और इन वाले बकरों का रेट अलग से लेते हैं हम लोग कि ये भाई क्या मांग रहे हैं और कितने में देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से सोत्र इन्हें ना कितनी मंगते हुए यार? हर दे मुँह 75 फाइनल दसाओ ना, 60 थोड़ा सा कमी पेशी फाइनल 55 तक नहीं बनेंगे? 60 हज़ार रुपये में मेरे प्यारे भाई कह रहे हैं। ये मैं आपको इनका अगर वज़न बताऊँ ना तकरीबन 50 से लेके 55 केजी वाले भी हैं और 45 केजी वाले भी हैं। ठीक है मेरे प्यारे भाई, आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। इंशाल्लाह से आपने हमारी वीडियो मुकम्मल देखनी, एंड तक वीडियो देखना। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक और शेयर लाजमी करना मेरे प्यारे भाई, ठीक हो गया। और ये वाले सफ़ेद बकरे तो मैंने आपको दिखा दिए, इसका भाई ने रेट माशाल्लाह से अच्छा रेट दिया था। तो आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। और माशाल्लाह से दोस्तों अभी ये खस्सी बकरे भी आपको दिखा रहा हूँ, फिर ये दिखा के ना फिर छोटे जानवरों की भी तरफ चलते हैं, क्योंकि हमारे छोटे जानवर वाले शौकीन भी आजकल काफ़ी ज़्यादा आ गए हैं। क्योंकि आपको पता है जितना 23 का बकरा मैंने आपको पहले बोला नहीं बिक रहा है, जितना 24 का जानवर मंडियों के अंदर बिक रहा है। यकूब भाई कितने बकरे हैं ये टोटल? 7 बकरे हैं माशाल्लाह से। आप तो बड़े लेते थे, ये तो आज छोटे बकरों के ऊपर आ गए हो यार। दोंदे हैं खीरे हैं भाई? दोंदे भी हैं और खीरे भी हैं। हर बंदे ने सेल परचेज़ करना होता है, रोज़ी करनी होती है बच्चों के लिए, इसमें बड़ा छोटा कोई मायने नहीं रखता। तो मंडी की रूटीन को देखना पड़ता है। जब बड़ा कस्टमर आता है यानी कि बड़े बकरे ले लेते हैं, क्योंकि व्यापारियों को पता चल जाता है मंडी के अंदर आज मंडी के अंदर कस्टमर कैसा नज़र आ रहा है। अच्छा कितना मांग रहे हैं भाई आप इनका? फाइनल कितने में देंगे? हाँ देने वाले पर 55 हज़ार के हिसाब से मेरे प्यारे भाई ने बताया कि आप लोग चेक कर लें। आप लोगों ने बताना लाजमी है आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगती है और आप लोग हमें कहाँ से सपोर्ट करते हैं। ठीक है मेरे प्यारे भाई, आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर दिखाते हैं। ये वाले भारे बकरों का भी रेट पूछ लेते हैं भाई से माशाल्लाह से, क्या मांग रहा है और कितने में देगा। और भी काफ़ी ज़्यादा दिखाने हैं मैंने आपको अल्हम्दुलिल्लाह से। ये 4 बकरे खड़े हैं, भरे हुए बकरे हैं माशाल्लाह से, आप लोग चेक कर सकते हैं। इनका रेट वगैरह पूछते हैं। चाचा मौली कितनी मोल मंगते हुए ना? मोल सही से मंगा, गलत मोल ना मंगा। फाइनल कितना है 10 चाचू? ये मेरे प्यारे भैया आप लोग चेक कर लें, वो फाइनल नहीं बता रहे अभी, क्योंकि इनके साथ ये कस्टमर वगैरह आए हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह से इनका सौदा हो रहा है, अल्लाह पाक इनके नसीब करेगी। आप लोग देख लें मेरे प्यारे भाई, ये देखें ये लाल डब्बा बकरा माशाल्लाह से बिल्कुल ही ज़बरदस्त और उठ का लाल चीज़ है। इनका फ़ाइनल हम लोग पूछते हैं। एक बकरा ज़्यादा भारी है, 2-3 जो है ना वो थोड़े उन्हीं बराबर के हैं। ये सबसे भारा बकरा माशाल्लाह से खूबसूरत और उठ का लाल चीज़ है। और इनका फ़ाइनल पूछते हैं। चाचा मौली फाइनल कितना दे सो? 85 हज़ार रुपये के कह रहे हैं मेरे प्यारे भाई, आप लोग चेक कर लें। अच्छा चारों दोंदे हैं चौगे हैं? 2 दांत बकरे माशाल्लाह से, चारों के चारों 2 दांत हैं, बिल्कुल ही खूबसूरत और उठ कलास बकरे। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं मेरे प्यारे भाई। ठीक हो गया दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से। लॉट माशाल्लाह से ये भी आपको भी जानवर वगैरह दिखाते हैं मेरे प्यारे भाई। ठीक हो गया दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से। लॉट माशाल्लाह से ये भी आपको दिखा रहा हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 8 बकरे, 2 इसके अंदर, एक मक्की चीन है, एक अब्लैक में, बाकी जो है ना सफ़ेद राजनपुरी में है। तो इनका रेट पूछते हैं सबका, ये भाई क्या मांग रहे हो और कितने में देगा। ये आपको पीछे से बकरे दिखा रहा हूँ सही माने में, ये आप लोग चेक कर सकते हैं मेरे प्यारे भाई। सोच रहे कितनी 9 बकरे हैं? 8 हैं। 1 2 3 4 5 6 7, हाँ जी 8 बकरे हैं माशाल्लाह से। अच्छा दोंदे हैं? सारे खसी हैं?
इधर आओ, इधर आ जाओ। कितना रेट मांग रहे हो भाई? फाइनल कितने में दोगे? नहीं देने वाली बात नहीं, मुनासिब मेरे प्यारे भाई 60,000 रुपये इसने बताया। ये भी आपको अगर 55 तक ये आपको बकरे छोटे नज़र आ रहे होंगे, लेकिन वज़न माशाल्लाह से इनका काफ़ी अच्छा है। यही बकरा अगर आप लोग तोल के भी लेंगे, कम से कम इसका वज़न 50 kg है, कम से कम 45 से ऊपर हो सकता है, कम नहीं हो सकता। इस चीज़ की मेरी गारंटी है मेरे प्यारे भाई। तो आगे चलकर आपको ये वाली एक और लाट खड़ी है माशाल्लाह से, ये भी आपको दिखाता हूँ। नॉर्मल साइज़ के भी आपको दिखा रहा हूँ, बड़े साइज़ के भी साथ साथ दिखा रहा हूँ, और बकरियाँ वगैरह भी आपको दिखाता हूँ, छोटे बकरे वगैरह भी दिखाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह से। ये देखें, ये जानवर आप लोगों ने चेक कर लिए हैं। और ये जो है ना माशाल्लाह से 2024 के बकरे मुझे नज़र आए हैं। ये ज़रा मैं आपको पहले दिखा दूँ, इनका रेट वगैरह पूछते हैं। ये भाई क्या मांग रहा है और कितने में देगा? वाह भाई ये तीनों नारे मादी हैं, 2 मेल हैं, 1 फीमेल है माशाल्लाह से। कितना रेट मांग रहे हैं भाई आप इनका? फाइनल कितने में देंगे? नहीं देने वाली बात, ये देने वाली बात है। वैसे एक का रेट पूछेगा 55,000 नहीं। अच्छा फाइनल तीन कितने के देंगे आप? बस बोला है आपको, चलो आप 38,000 के हिसाब से मेरे प्यारे भाई ने बताया। ये आप लोग चेक कर सकते हैं। अच्छा 1 फीमेल है और 2 इसके अंदर मेल हैं, ठीक है ना? ये पहले दोनों मेल हैं? जी जी, ये दोनों पहले मेल है, ये और ये वाली फीमेल है माशाल्लाह से। ये वाली फीमेल है मेरे प्यारे भाई। अच्छा हाँ जी बिल्कुल माशाल्लाह, कितने बड़े थन है यार माशाल्लाह से। तो ये अच्छा ये बुरा ना माने तो ये 32 तक बन जाएंगे? नहीं बनेंगे? काटू तो हाँ अल्हम्दुलिल्लाह से आजकल 2,000 रुपये रेट जा रहा है मेरे भाई, ये तो हमने देखा हुआ। और ये माशाल्लाह से दोस्तों 4 जानवर खड़े हैं, इनका भी रेट वगैरह पूछते हैं। ये क्या मांग रहे हैं भाई, कितने में देंगे? नारे माती हैं भाई, वो कुर्बानी वाले सेल हो गए, वो चारों बकरे हैं, चारों बकरे इसके थे। सुबह सुबह हमने इससे रेट लिया था, इसने हमें 62,000 रुपये बोला था, हमने इसको 60,000 कितने में दिए थे? सही से बता। 60,500 के हिसाब से माशाल्लाह भाई, 60,500 के हिसाब से भाई ने दिए हैं जी। अल्लाह पाक इनके नसीब करे जिन्होंने लिए हैं जी माशाल्लाह से। अभी इनकी तरफ से तो चले गए हैं यूँ समझ लें। इनका कितना मांग रहे हो? अच्छा फाइनल उनका कहाँ दे रहे थे? कितने बड़े बकरे थे 60 में, ये छोटे छोटे बकरे हैं यार। इसके अंदर चारों नारे या मादी भी हैं? अच्छा फाइनल बताओ कितने में दोगे? 30 के माशाल्लाह भाई, 30,000 के हिसाब से भाई ने ऑफ़र दी है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये आप लोग चेक कर सकते हैं, बिल्कुल ही ज़बरदस्त और रोड क्लास चीज़ें। आगे चलते हैं, हम आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं इंशाल्लाह से। आपने हमारी वीडियो मुकम्मल देखनी है, एंड तक वीडियो देखेंगे, आपको सारी मंडी की मालूमात देंगे अल्हम्दुलिल्लाह से। आपको वीडियो पसंद आएगी मेरे प्यारे भाई। ये देखें, मैं इनका चेहरे आपको दिखा दूँ ना करीब से, ये देखें, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से। आगे चलकर आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं माशाल्लाह। और ये माशाल्लाह से एक दोस्त से रेट पूछते हैं, ये क्या मांग रहे हैं और कितने बकरे हैं? सोच रहे कितनी बकरे हैं टोटल? अकील भाई कितने बकरे हैं? ये तकरीबन मेरे पास 8-9 बकरे हैं। 8 या 9 बकरों की लाट है, बड़े बकरे माशाल्लाह से। इनका रेट वगैरह पूछते हैं, ये क्या मांग रहे हैं और कितने में देंगे? अकील भाई पहले मैं आपको ये बकरे दिखा दूँ, ये आप लोग चेक कर लें, बिल्कुल खूबसूरत और रोड का लास्ट चीज़ें। ये देख लें मेरे प्यारे भाई अल्हम्दुलिल्लाह से। इनका मैं रेट वगैरह आपको पूछ के बताता हूँ। अच्छा अकील भाई ये दोंदे हैं या खीरे हैं? एक 6 दांत भी है माशाल्लाह से, बड़ा बकरा है ना। अच्छा कितना मांग रहे हैं? 95,000। फाइनल कितने में देंगे? 85,000 रुपये। नहीं मुनासिब बताओ। बड़े बकरे मेरे प्यारे भाई 85,000 के हिसाब से भाई ने बताया कि आप लोग चेक कर लें, बिल्कुल ये खूबसूरत और रोड का लास्ट चीज़ें। आगे चलकर आपको और भी जानवर दिखाते हैं, जो जो चीज़ें नज़र आती जाएंगी हम आपको हर तरह का माल दिखाते जाएंगे मेरे प्यारे भाई। ठीक हो गया दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से। तो आगे चलकर आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। वीडियो हमारी मुकम्मल देखनी है। अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर करना, और कमेंट में अपनी राय लाजमी देना कि आप लोग मुझे कहाँ से सपोर्ट करते हैं और मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है। ठीक है मेरे प्यारे भाई, मैं इसलिए मेहनत करता हूँ ताकि मैं कहता हूँ कि आपको सस्ती चीज़ मिले और अच्छी चीज़ मिले और अच्छे म्यार की चीज़ मिले, और आप लोग हमारे साथ रब्ता करें। अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे रेफरेंस से आपको 5,000 रुपये मंडी में बकरा सस्ता मिलेगा मेरे प्यारे भाई। आगे चलकर आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं माशाल्लाह से। ये चीज़ें भी आपको दिखा रहा हूँ, बिल्कुल ही ज़बरदस्त और रोड क्लास चीज़ें, प्योर राजनपुरी की क्या निशानी होती है ये आपको दिखाते हैं। और मंडी में ये कितना मांगते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह से हम आपको कितने में लेके देंगे कि आप लोग खुद ही देखते हैं वीडियो में ये क्या मांगते हैं पहले, और हम इनसे लड़ झगड़ के अल्हम्दुलिल्लाह से सौदा करते हैं। ये आप लोग देखें मेरे प्यारे भाई 3 फीमेल हैं इसके अंदर और एक ये वाला तोता शेप के अंदर मेल है मेरे प्यारे भाई। इसका रेट वगैरह पूछते हैं भाई से, ये क्या मांग रहे हैं और कितने में देगा, ये आप लोग चेक कर लें मेरे प्यारे भाई। बिल्कुल ही ज़बरदस्त और क्लास चीज़ें, इनका रेट पूछते हैं मेरे प्यारे भाई। देखो भाई कितना मांग रहे हो? इनका एक मेल है और 3 फीमेल का। फाइनल कितने में छोड़ेंगे? फाइनल आपके लिए होंगे 36।
36,000 के हिसाब से कह रहे हैं मेरे प्यारे भाई। ये आप लोग चेक कर लें, प्योर चीज़ की ये निशानी होती है अल्हम्दुलिल्लाह से। तो आगे चलकर आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। वीडियो हमारी मुकम्मल देखनी है, एंड तक वीडियो देखेंगे तो आपको सारी मंडी की मालूमात देंगे मेरे भाई। ये 24 का बकरा है, ये वो वाला बकरा बनेगा जो आप कहते हैं ना जी 2 मन 2.5 मन का बकरा किस तरह बनता है। अभी से ये साइज़ लेंगे अल्हम्दुलिल्लाह से। वैसे तो टाइम काफ़ी पड़ा हुआ, आप ईद के बाद भी इस तरह का ले सकते हैं 2 महीने। ये इसमें फ़ायदा ये होता है आप लोग यानी कि मेहनत ज़्यादा करेंगे इसके ऊपर और ये बकरा डबल बनेगा। इसका फ़ायदा ये होता है जितना आप लेट करेंगे उतना बकरा कम बनता है मेरे प्यारे भाई। अयूब भाई ये 24 वाले बकरे हैं तो कितना मांग रहे हैं आप इन 4 बकरों का? 40,000 फाइनल कितने में छोड़ेंगे? 35,000 के हिसाब से मेरे प्यारे भाई ने बताया। ये आप लोग चेक कर लें, बिल्कुल ही ज़बरदस्त रोड का लास्ट चीज़ है। ठीक है दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। वीडियो हमारी मुकम्मल देखनी है। और ये माशाल्लाह से पटें खड़ी हैं, 2 4 5 पटें क्रॉस होने के काबिल हैं, बिल्कुल ही ज़बरदस्त चीज़ें। इसके ऊपर आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि वो सामने देख रहे हैं छोटी थोड़ी कड़ी, उसको आप लोगों ने 1-1.5 महीना रख के यानी कि वो करना है। इनको आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। रिजवान भाई ये कितना मांग रहे हैं इन 5 का आप? फाइनल कितने में छोड़ेंगे? 30,000 रुपये में। ये देखें माशाल्लाह से क्या ही बात, अल्हम्दुलिल्लाह से इसने रेट दिया, बिल्कुल ही मुनासिब रेट दिया। आगे चलकर आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं इंशाल्लाह से। वीडियो आपको पूरी देखते रहें। और ये भी पट्टें खड़ी हैं मेरे प्यारे भैया, आप लोग चेक कर सकते हैं। 2 4 6 7 पट्टें हैं, बिल्कुल ही ज़बरदस्त और रोड का लास्ट चीज़ें। आगे इनके फेस भी आपको दिखा देता हूँ और इनका रेट वगैरह भी पूछते हैं। ये भाई क्या मांग रहे हैं और कितने? पीछे हो ना भाई, ये देख रहे हैं मेरे प्यारे भाई कितना मांग रहे हैं भाई इनका। आप फाइनल कितने में छोड़ेंगे? 35,000 रुपये में मेरे भाई ने बताया। ये आप लोग चेक कर लें, बिल्कुल ही ज़बरदस्त और रोड का लास्ट चीज़ है। ठीक है मेरे प्यारे भाई अल्हम्दुलिल्लाह से। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो हमारी वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना। इंशाल्लाह से हम आपके लिए मज़ीद अच्छी और न्यू वीडियो लेकर आते रहेंगे। ठीक है मेरे प्यारे भाई। और ये वाली लॉट भी खड़ी है, ये भी आप लोग चेक कर लें। ये छोटी पटें खड़ी हैं, 2 4 6 8। ये आप लोग जो बड़ी पटें नहीं ले सकते, आप लोग ये चीज़ लें, आपको 4-5 हज़ार रुपये चीज़ सस्ती भी मिलेगी। और ये है कि 1-1.5 महीना आपको रख के ये वही उसी तरह का साइज़ बन जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह से। तो ये कितना मांग रहे हैं नज़ीर भाई इनका? आप 28 मांग रहे हो। फाइनल कितने में दोगे? 22,000 रुपये मेरे प्यारे भाई बनेंगी। ठीक है दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से। आप लोग चेक कर सकते हैं मेरे प्यारे भाई।